ओ भाई, चल लाइन में लग, चल चल। साले तू मेरे बाप को जानता है? हाँ जानता हूँ। अबे साले, मेरा बाप, तू मेरे बाप को जानता है? हाँ जानता हूँ। कौन है वो? हे भगवान, तू नहीं जानता तेरा बाप कौन है? अबे मैं कंफर्म कर रहा हूँ। इसका मतलब तूने अभी तक कंफर्म नहीं किया है तेरा बाप कौन है? अबे मैं तुझसे कंफर्म कर रहा हूँ कि तू जानता है मेरा बाप कौन है। मुझसे क्या पूछ रहा है? मुझे क्या पता तेरा बाप कौन है? साले तूने अभी तो बोला तू जानता है मेरे बाप को। अरे जब तुझे ही कंफर्म नहीं तेरा बाप कौन है, मुझे क्या पता तेरा बाप कौन है? तेरी तो साले हट।